अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं यार एडवांस रिपेयरिंग। ये हमारे पास एक ग्राफिक्स कार्ड आया था आज RTX 3070। ये शायद PNY का या पैलेट का, क्योंकि कहीं भी इसका नहीं लिखा हुआ, ना बैक प्लेट पे कुछ लिखा हुआ। मे बी जो शेप इसकी है ना PNY या पैलेट की, क्योंकि दोनों ब्रांड सेम है, सेम ही कंपनी, इनकी पेरेंट कंपनी सेम ही होते हैं। तो इसकी जो पहले हमने सारे वोल्टेजेस चेक किए तो सब बन रहे थे। इसके जो कोर के जो वोल्टेज होते हैं, जो ये वाले वोल्टेज होते हैं, ये नहीं बन रहे थे, जो कोर को सप्लाई प्रोवाइड करते हैं। तो हमने फिर सिमेट्रिक से सारा ट्रेस आउट किया। तो उसमें फिर हमें एक ये IC लगा होता है, ये लॉजिक है, असल में IC भी है। तो ये इसका इशू था, ये हमने रिप्लेस किया और ये माशाल्लाह कार्ड हमारा ओके हो गया। तो मैं अभी इसका डिस्प्ले भी दिखाता हूँ। इस पर फिर हम फुल लोड चलाते हैं, वो भी मैं दिखाता हूँ आपको। जी ये देखें, हमारे कार्ड का डिस्प्ले आ चुका है। HDMI से मैंने डिस्प्ले लिया हुआ है RTX 3070, और ये हमारे के ऊपर डिस्प्ले आ चुका है। ये देखें, कार्ड है हमारा बिल्कुल ओके हो चुका है। टेम्परेचर वगैरह हर चीज़ बिल्कुल परफेक्ट है इसकी। इसी तरह अगर आपके भी किसी ग्राफिक्स कार्ड में कोई इशू है तो आप हमारे से रब्ता कर सकते हैं, तो आपको इंशाल्लाह बहुत अच्छी सर्विस देंगे।